It's cloudy. Himshikha, Pinjore. पिन कोड 134104 में आज ऐसा मौसम। फुल ऑन क्लाउडी और यहाँ पे तो है कुछ हिमशिखा कॉलोनी पिंजौर में ऐसा सुहावना मौसम। और आज डेट है 18 अगस्त 2026। ऊपर काल का शिमला साइड भी फुल ऑन है, बट बादल तो सारे यहाँ पे ही हैं। ले चलते हैं बादलों के अंदर। सैमसंग S26 अल्ट्रा का मैक्सिमम व्यू दिखाते हैं। ये मैक्सिमम, बट मैक्सिमम में तो बादल के अंदर चला गया है। और ये नॉर्मल व्यू। तो ये है पिंजौर का 18 अगस्त 2026 का मौसम। और उस साइड कालका में भी कुछ ऐसा ही सीन है, फुल ऑन बादल। कसौली की पहाड़ियाँ भी नहीं दिख रही है।